ये देख सकते हो आप, ये सिरप सोवेंटस जूनियर है। इसके अंदर जो कंटेंट है अम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड टर्बुटालाइन सल्फेट गॉसेफेनासन सिरप। मतलब ये जो सिरप है कफ़ की जो खांसी होती है उसके लिए यूज़ होता है। और ये जूनियर है, मतलब बच्चों के लिए यूज़ होगा। ये बच्चों को जो कफ़ वगैरह आते हैं उसके लिए डॉक्टर लिखते हैं, बड़े बड़े डॉक्टर लिखते हैं, MBBS वगैरह सब, वो सब लोग लिखते हैं। इसका जो प्राइस है वो 104 है, मतलब 104 रुपये का सिरप है ये 60 ml का। ये देख सकते हो। इसका जो ब्रांड कंपनी है वो जोवेंटस कंपनी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और ऐसे ही टैबलेट सिरप की इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।